وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وبعد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. قال الله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ رب العالمین نے فرمایا جن لوگوں نے ایمان لایا اور نیک عمل کیے اور نماز کو قائم کیا اور زکوٰۃ کو ادا کیا ان کے لیے ان کے رب کے پاس اجر و ثواب ہے، یعنی ان اعمال کا اجر اللہ کے یہاں ہے، اور سب سے بڑا اجر جنت الفردوس یا جنت کو دینا ہے. ولا خوف علیہم، ان پر کوئی خوف اور غم نہیں ہے، یعنی جو چیزیں پیچھے چھوڑ کے آئے ہیں ان کو اس چیز کا کوئی خوف نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین ان کی حفاظت کرنے والا ہے. ولا هم يحزنون، اور نہیں وہ غم زندہ ہوں گے، نہیں ان کو رنج ہے، یعنی نہ آگے آنے والی چیزوں کا ڈر ہے اور نہ ہی پیچھے جو چیزیں چھوڑ کے آئے ہیں ان پر ڈر ہے، کیونکہ نیک اعمال کیے ہیں، ساتھ میں ایمان ہے، اسی لیے ان کی پیچھے سے بھی اللہ حفاظت کرے گا اور آگے بھی حفاظت کرے گا. تو یہاں پر نماز کا ذکر آیا جس میں نماز کا اجر و ثواب بیان کیا گیا ہے، اور یہاں پر جو کتاب انشاءاللہ پڑھی جائے گی اور پڑھائی جائے گی وہ کتاب شروط الصلاۃ وارکانہا واجباتہا لمحمد بن عبدالوہاب بن سلیمان التمیمی. 1115 ہجری میں ان کی پیدائش ہے اور 1206 ہجری میں ان کی وفات ہے. ان کی کتاب شروط الصلاۃ رحمہ اللہ نے شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل پڑھنا دو جگہوں پر مشہور ہے یا دو جگہوں پر پڑھا جاتا ہے، ایک تو قرآن میں، اللہ رب العالمین نے سورتوں کے شروع میں بسم اللہ کو نازل کیا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو ایک مرتبہ بیٹھے تھے تو اللہ کے رسول نے فرمایا انزلت علیہ سورتن، آج میرے اوپر ایک سورت اتاری گئی ہے، فقرا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اللہ کے رسول نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے پڑھا، اور وہ سورت تھی انا آتینا کلکوثر، جو مشہور سورت ہے. تو جس سے معلوم ہوا کہ سورتوں کے شروع میں مکمل بسم اللہ پڑھی جاتی ہے، جس کو علماء مختصر کے طور پر کہتے ہیں بسم اللہ، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا. تو قرآن کے شروع میں مکمل بسم اللہ پڑھی جاتی ہے، ایک جگہ یہ ہے. اور اسی طرح خط میں یا کتاب لکھنے میں یا کسی کو آپ لیٹر لکھیں تو وہاں پر بھی مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں، وہاں پر بھی مکمل لکھیں، صرف بسم اللہ نہ لکھیں، یہ بہتر طریقہ ہے. قرآن میں اللہ رب العالمین نے سلیمان علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہوں نے خط لکھا، یمن کی بادشاہ جو عورت تھی ان کو خط لکھا تو اس میں تھا سلیمان کی طرف سے وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، تو مکمل پہلے بسم اللہ لکھا. پہلے بسم اللہ لکھیں یا نام لکھیں یہ ایک الگ مسئلہ ہے. اسی طرح اللہ کے رسول نے جب ہرقل کو خط لکھا جو روم کا بہت بڑا بادشاہ تھا تو اس میں سب سے پہلے اللہ کے رسول نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد رسول اللہ الى ہرقل العظیم الروم سلام علی من اتبع الہدیٰ. تو خطوں میں اور میسیج میں، اسی طرح لیٹر لکھنے میں یا کتاب کو لکھنے میں پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل لکھیں، عادی نہ لکھیں، یہ سب سے زیادہ بہتر طریقہ اور اچھا طریقہ ہے، جیسا کہ آپ نے اللہ کے رسول کا طریقہ دیکھا اور قرآن میں بھی دیکھا، جیسے کہ سلیمان علیہ السلام نے لکھا. صلح حدیبیہ کے موقع پر جب سہیل بن عمر نے کہا، صلح کا مسئلہ تھا، بہت لمبا مسئلہ ہے، جس میں انہوں نے کہا یا رسول اللہ اکتب بیننا و بینکم کتابن، آپ ایک کوئی چیز لکھ کے دیجئے، پیمانہ لکھ دیجئے، تو اللہ کے رسول نے کاتب کو بلایا لکھنے والے کو اور کہا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو معلوم ہوا کہ کتاب لکھنے میں، لیٹر لکھنے میں
जो चीज़ लिखी जाएगी वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुकम्मल लिखी जाएगी। इसीलिए रहमतुल्लाह ने यहाँ पर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुकम्मल लिखी। कुछ अहदीसें बयान की जाती हैं इस सिलसिले में कि कुल्लु अमरिन ज़ीबालिन ला युब्दौ बी ला युब्दौ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम या बिस्मिल्लाह या बिज़िक्रिल्लाह या बिलहम्दिल्लाह फ़हुवा अक़्ता, कि हर वो काम जो अहम हो और अल्लाह के नाम से जिक्र न किया गया हो, शुरू न किया गया हो, तो वो अधूरा है, कटा हुआ है, उसमें बरकत नहीं है। लेकिन ये सारी की सारे हदीसें ज़ईफ़ हैं, सही नहीं है। यानी इस तरह की हदीसें सही नहीं, ज़ईफ़ हैं, लेकिन अल्लाह का नाम लेना साबित है, अल्लाह का नाम लेना साबित है। जैसे कि आपने यहाँ देखा अल्लाह के रसूल ने खत में लिखा, इसी तरह अल्लाह के रसूल ने दूसरी चीज़ों के बारे में कहा। इसी तरह अल्लाह का नाम लिया जाएगा खाने में आ रही इंशाल्लाह। खाने के वक्त आपके परिश में एक लड़का था उमर बिन अबी सलमा, तो वो खाना खा रहा था, तो अल्लाह के रसूल ने उनको अदब सिखाया, सम मिल्ला या गुलाम सम मिल्ला वकुल बे अमीन का वकुल में मलिक, ए गुलाम तुम अल्लाह का नाम लो और दायने हाथ से खाओ और जो करीब है उससे खाओ। तो सम मिल्ला तस्मिया कहते हैं सिर्फ बिस्मिल्ला कहना, यानी खाने के वक्त सिर्फ आप क्या कहेंगे, बिस्मिल्ला कहेंगे, बिस्मिल्ला रहमान रहीम मुकम्मल नहीं कहेंगे, ये बेहतर और अफजल है। इसी तरह जब आप ज़बह करेंगे कुर्बानी को या जानवर को ज़बह करेंगे तब भी सिर्फ बिस्मिल्लाह कहेंगे, जैसे कि अल्लाह के रसूल के वसफ के बारे में आया है कि सम्मा व कब्बर, कि अल्लाह के रसूल ने दो मेंढों को ज़बह किया, व सम्मा व कब्बर, बिस्मिल्लाह कहा और तकबीर कही। इसी तरह जब आदमी बैतुल खला दाखिल होता है तब भी वहाँ सिखाया गया है कि आदमी क्या है बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्म इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसि वल खबाइस, तो वहाँ पर भी बिस्मिल्लाह का जिक्र है। यानी पूरी बिस्मिल्लाह सिर्फ दो जगहों पर है, एक कुरान के वक्त और इसी तरह एक लिखने के वक्त किताबत में या रसायल में। इसी तरह अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी बीवी के पास आए तो कहता है बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्नबनि शैतान और जन्नबी शैतान मारा जकता ना, तो वहाँ पर भी बिस्मिल्लाह का जिक्र है। और इसी हदीस को लेकर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कहा बाबु तस्मियत इंद अला कुल्ली शैन व इंद अलविका, कि हर जगह पे बिस्मिल्लाह कहना और जब आदमी अपनी बीवी के पास है तब बिस्मिल्लाह कहे। तो यहाँ पर इमाम बुखारी ने ये फतवा जिक्र किया कि हर वक्त आप अल्लाह का नाम लें, हर वक्त अल्लाह का नाम लेकर काम शुरू करें। और इसी तरह वज़ू के बारे में ला उदुआ ले मल्लम यूज़ इस्मुल्लाह, ला उदुआ ले मल्लम यूज़ इस्मुल्लाह अलैह, कि उसका वज़ू नहीं जिसने बिस्मिल्लाह नहीं कहा, किस में वज़ू में, तो वहाँ पर भी बिस्मिल्लाह कही जाएगी, पूरी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहीं पढ़ी जाएगी। तो कुछ जगहों पर पूरी बिस्मिल्लाह पढ़ी जाएगी, वो दो जगह हैं, और बाकी जगहों में सिर्फ बिस्मिल्लाह कहा जाएगा। अगर जो कुछ उलमा कहते हैं कि वहाँ पर पूरी बिस्मिल्लाह भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये बेहतर और अफजल तरीका है। बाकी रहा वज़ू का मसला, तो वज़ू में उलमा का इख्तलाफ है कि बिस्मिल्लाह कहना शर्त है या वाजिब है या सुन्नत है। तो कुछ कहते हैं शर्त है, कुछ कहते हैं कि वाजिब है, तकीब इमाम अहमद कहते हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि सुन्नत है। और इस हदीस का जवाब ये देते हैं कि हदीस सही नहीं है बल्कि ज़ईफ़ है। बहरहाल अगर सही हो या हसन हो मजबूत रुख से तभी उसका माना है कि कामिल वज़ू नहीं है। इसीलिए अगर किसी ने वज़ू की हालत बिस्मिल्लाह नहीं कहा तो उसका वज़ू सही है। ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के बारे में हुआ चंद चीज़ें। रहमतुल्लाह ने फरमाया शुरूतुस्सलाति तिस्सातुन, नमाज की नौ शर्तें हैं। तो शर्त के बारे में गुजरा कि शर्त का माना होता है किस चीज़ को पाबंद बनाना, किसी चीज़ को किसी चीज़ पर मुअल्लक करना, कहते हैं शर्त इसको कहते हैं कि ये शर्त आपके लिए अगर ये काम करेंगे। तो नमाज में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो शर्त है, और शर्त जो चीज़ होती है वो काम से अलग होती है, काम के अंदर दाखिल नहीं होती है बल्कि काम से अलग होती है। अगर जो उसमें कुछ बारीकी चीज़ें हैं, लेकिन ये इसका सही माना है कि नमाज जैसे वज़ू शर्त है तो नमाज से वज़ू अलग है, और रुकन होता है वो चीज़ के अंदर दाखिल होता है, उस काम के अंदर दाखिल होता है, जैसे रुकू और सजदा ये रुकन है तो नमाज के अंदर दाखिल है। तो शुरू तो सरात तिस्सतुन, नमाज की नौ शर्तें हैं, अल इस्लामु वल अक्लु व तमीज़ु व रफ़ुल हदसि व इज़ालतुन नजासा व सतरुल औरा व दुखूलुल वक्त व इस्तिक़बालुल क़िबला व नीयत। कितनी शर्तें हुई? नौ शर्तें हुई। इस्लाम, उसके बाद अक्ल, तमीज़, तमीज़ मुराद है बालिग होना, क्या है बालिग होना। रफ़ुल हदस का माना वज़ू करना या गुसल करना, वज़ू करना या गुसल करना। उसके बाद है इज़ालतुन नजासा, पाक होना, किससे पाक होना,
कपड़े को पाक करना, जिस्म को पाक करना, इसी तरह जगह को पाक करना। उसके बाद है सत्र औरा, अपनी शर्मगाह को छुपाना, यानी अपने औरा को छुपाना, कहाँ से कहाँ तक इंशाल्लाह उसकी बहस आ जाएगी, तो ये भी शर्त है। और इसी तरह दुखूल वक्त, वक्त का दाखिल होना, ये भी नमाज के सही होने के लिए शर्त है। और उसके बाद है क़िबले की तरफ रुख करके पढ़ना, क़िबले की तरफ रुख करके पढ़ना, ये भी शर्त है। फिर उसमें तफसील आगे आएगी कि क्या हर नमाज में नफल में भी ज़रूरी है, या सफ़र में भी ज़रूरी है, या सिर्फ फ़र्ज़ में है, उसकी आगे तफसील इंशाल्लाह आएगी। और उसके बाद कौन सी चीज़ें, अन्निया, नियत करना, यानी फिर नियत में चीज़ आएगी कि नियत ज़बान से करनी चाहिए या दिल में है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आगे आएंगी, अल्लाह तौफीक देगा इंशाल्लाह। तो सबसे पहली चीज़, टाइम क्या है, दुख्तू साहब आने वाले हैं, तो अभी 10 मिनट पढ़ा दे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले चीज़ जो शर्त बयान की गई है, तो शर्त दो तरह की होती है, एक शर्त जो इंसान के हाथ में होती है और एक शर्त इंसान के हाथ में नहीं होती है। जैसे वुजू करना शर्त नमाज के लिए, यह आपके हाथ में है, करें या ना करें। और एक शर्त है वक्त का दाखिल होना, वो आपके हाथ में है, आपके हाथ में नहीं है। यानी कुछ शर्तें आपके हाथ में होती हैं और कुछ शर्तें आपके हाथ में नहीं होती हैं। इसी तरह कुछ शर्तें ऐसी होती हैं जिसके न होने से चीज़ वो होगी ही नहीं, जैसे वुजू है, बगैर वुजू की नमाज नहीं होगी। अगर आपको मालूम हो गया कि वुजू आपका नहीं था, तो आपको नमाज दोहरानी पड़ेगी। और कुछ ऐसी शर्तें हैं, अगर वो न हो तो चीज़ तो हो जाएगी, लेकिन वो शर्तें कमाल हुई, वो चीज़ इंशाल्लाह जो बहस आएगी उसमें चीज़ आएगी इंशाल्लाह। तो ये शर्त के बारे में चीज़ कुछ गुजरी। अब सबसे पहले जो शर्त उन्होंने लगाई है वो कौन सी है, अल इस्लामो व दिद्दु हुआ अल कुफ्र। इस्लाम का माना है फरमान बदार हो जाना, मुती हो जाना, किसी चीज़ के पाबंद हो जाना। तो आदमी मुसलमान कब कहलाता है, जब अल्लाह के अहकाम की फरमान बरदारी करता है और अल्लाह का बंदा होता है, जैसे अल्लाह कहता है वैसे ही करता है, जिस चीज़ से मना करता है उसे रुक जाता है, तो ये मुसलमान है, ये मुस्लिम है। असलम युस्लिम से इस्लाम, यानी अल्लाह के लिए झुक जाना, अल्लाह के लिए सर को तस्लीम कर लेना, तो ये इस्लाम का माना है। तो आदमी मुसलमान कब होता है, जब कलमा तौहीद पढ़ता है, कलमा तौहीद पढ़ता है, रसूल की जो नबूवत है उसका इकरार करता है, तब मुसलमान होगा। यानी क्या है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये कलमा कहकर आदमी मुसलमान हो जाता है। तो इस कलमे से पहले, आदमी पढ़ने से पहले जो भी काम करेगा वो मकबूल नहीं होगा, नेक अमल मकबूल नहीं होगा, उसका सवाब और अजर अल्लाह के यहाँ मिलेगा नहीं। तो सबसे पहली जो शर्त है वो अल इस्लाम है, अल इस्लाम। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कोई भी सिर्फ अगर अल्लाह को, अल्लाह पर ईमान रखता है, रसूल पर ईमान नहीं रखता है, तो वो मोमिन नहीं होगा, वो मुसलमान नहीं होगा। जैसे यहूदी नसारा अल्लाह को जानते हैं, पहचानते हैं, लेकिन रसूल पर ईमान नहीं लाते, तो ऐसी सूरत में वो भी मुसलमान नहीं है। तो मुसलमान की शर्त है कि वो अल्लाह के ईमान के साथ साथ रसूल पर भी ईमान रखे। तो सबसे पहली शर्त है कि आदमी मुसलमान हो जाए। व दिद्दु हुअल कुफ्र, और उसके मुकाबले में क्या है, कुफ्र है, यानी अल्लाह पर ईमान न रखना, अल्लाह के हक़ को दबा देना और छुपा देना, अल्लाह के हक़ को कुफ्र का समाना छुपा देना। व दिद्दु हुअल कुफ्र, तो काफिर आदमी कब होगा, जब अल्लाह को न माने, रसूल को न माने, रसूल की बातों को जुटलाए, रसूल की बातों के बारे में शक करें, तो सारी चीज़ें कुफ्र की चीज़ें हैं। वला तुक्बलु सलातु इल्ला मिन मुस्लिमिन, और नमाज कबूल नहीं होगा मगर मुसलमान ही के ज़रिए, यानी मुसलमान ही से नमाज कबूल होगी। यानी अगर काफिर नमाज पढ़ेगा तो उसकी नमाज कबूल होगी नहीं होगी, क्योंकि नमाज कबूल करने के लिए एक शर्त है, वो कौन सी है, इस्लाम है। तो आदमी मुसलमान होगा तभी उसकी नमाज कबूल होगी, वरना कबूल नहीं होगी। और इस्लाम की सबसे बड़ी शर्त है, लेकिन हर चीज़ के लिए इस्लाम शर्त नहीं है, यानी हर चीज़ के लिए आमाल को कबूलियत के लिए शर्त है कि इस्लाम हो, अल्लाह की यहाँ उसका सवाब मिले, शर्त है कि आदमी मुसलमान हो। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती है, दुनियावी चीज़ें, अगर वो काफिरों ने कर ली तो वो चीज़ हो जाएंगी। जैसे काफिर ने निकाह कर ली, जैसे काफिरों की निकाह होती है, वो अगर जो मुसलमान हैं, उन्होंने जिस तरह से हम शादी करते हैं, बाप के पास गया और उनसे अपनी उससे उसकी बेटी मांगा और निकाह हो गई, तो ये निकाह हो गई, अगर वो लोग मुसलमान होंगे तो हम क्या कहेंगे कि तुम्हारी जो निकाह थी कुफ्र की हालत में वो बातिल थी, अब नए सिरे से तुम्हारी निकाह होगी नहीं। इसी तरह ख़रीदो फरोख्त का मसला है, या अगर काफिरों ने आपस में ख़रीदो फरोख्त की है या हमने उनसे ख़रीदा है, तो क्या शर्त हमारे लिए कि हम जिससे ख़रीदा मुसलमान हो, ये शर्त नहीं है। लेकिन आमाल जो अल्लाह के यहाँ मकबूल होंगे, जिनका सवाब मिलेगा अल्लाह के यहाँ, उनके लिए शर्त है कि वो
مسلمان ہو، بغیر اسلام کے اس چیز کا ثواب اس کو نہیں ملے گا۔ تو نماز ایک بہت بڑا عظیم کام ہے، اسلام کا شعیرہ ہے۔ جب تک اس آدمی مسلمان نہیں ہوگا انسان سے، وہ نماز قبول نہیں ہوگی۔ اسی لیے آپ نے سنا ہوگا یا دیکھا بھی ہوگا کہ کچھ لوگ مسلمان تو نہیں ہوتے ہیں لیکن نماز پڑھتے رہتے ہیں، مسلمان نہیں ہوتے ہیں لیکن روزہ رکھتے رہتے ہیں، مسلمانوں کو دیکھ دیکھ کر کے روزہ بھی رکھتے ہیں، لیکن کیا ان کو ثواب ملے گا؟ ثواب نہیں ملے گا۔ شرط ہے کہ وہ مسلمان ہو۔ ولا تقبل الصلاۃ الا من مسلم۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ جو شخص اسلام کو چھوڑ کر کے کسی اور دین کو اختیار کرے گا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، تو اسے وہ قبول نہیں ہوگا۔ یعنی اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو قبول کیا تو اسے وہ مقبول نہیں ہوگا۔ کیا مطلب ہے؟ کہ اسی طرح جو بھی اعمال کرے گا اگر وہ مسلمان نہیں ہے تو اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے، وہ مردود ہیں، اس کا عمل غارت ہیں۔ ہاں اگر کافر دنیا میں کچھ کرے گا نیکیاں، جیسے مسکینوں کو کھانا کھلانا، بیماروں کو مدد کرنا، بیمار لوگوں کی مدد کرنا اور بہت سارے اچھے کام ہیں، تو کیا اس کا ثواب اس کو ملے گا؟ تو اس کا ثواب آخرت میں تو کچھ بھی نہیں ملے گا، لیکن دنیا میں ان کو، کافروں کو، ہو سکتا ہے اللہ رب اس کے بدلہ دے دے، چاہے تو دے چاہے نہ دے، وہ اللہ کے ہاتھ میں۔ ان کو اس کو تندرستی دے دے، صحت یاب دے دے، یا اللہ اس کو مالدار بنا دے دنیا میں، لیکن آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس طرح کچھ حدیثیں بھی آئی ہیں کہ اللہ رب العالمین اس کو اس کے اچھے کام کے بدلے دنیا میں اس کو بدلہ دے دیتا ہے، لیکن آخرت میں کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ لیکن مسلمان کو اللہ دنیا میں بھی بدلہ دیتا ہے اگر چاہے تو، اور آخرت میں بھی بدلہ دیتا ہے۔ یہ مسلمان کی ایک خصوصیت ہے۔ تو اسلام کے لیے شرط ہے، نماز کے لیے شرط ہے کہ آدمی مسلمان ہو۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ جو شخص اسلام کو چھوڑ کر کے کسی اور کو قبول کرے گا وہ قابل قبول نہیں اسے، اور آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا، اور سب سے بڑا نقصان وہ کیا ہوگا کہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ اگر آدمی کفر اور شرک پر مر گیا ہے تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ۔ اللہ رب العالمین شرک کو معاف نہیں کرتا ہے، شرک کے علاوہ جتنے گناہ ہیں چاہے تو اللہ معاف کرے، چاہے تو اس کی سزا دے، بعد میں اس کی جنت میں داخل کرے، پھر وہ اللہ کے حوالے ہیں۔ والکافر عملہ مردود، اور کافر اس کا عمل کیا ہے؟ مردود ہے، یعنی آخرت میں اس کا کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا، دنیا میں بھی اس کا عمل قابل قبول نہیں ہوگا اگر اس سے یہ چاہتا ہے کہ یہ اللہ کے یہاں قبول ہو۔ جیسے کچھ کافر روزہ رکھتے ہیں تو ان کا روزہ باطل اور مردود ہے، اگرچہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں، کچھ کافر لوگ رکھتے ہیں، ہمارے یہاں بھی رکھتے ہیں، لیکن وہ قابل قبول نہیں ہوگا کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے اس لیے قابل قبول نہیں ہوگا۔ والکافر عملہ مردود، اور کافر اس کا عمل کیا ہے؟ باطل اور مردود ہے۔ ولو عمل ای عمل، کوئی بھی اگر عمل کرے گا تب بھی وہ قابل قبول نہیں ہے۔ اگر گناہ کا کام کرے گا تو وہ قابل قبول ہے ہی نہیں، لیکن اگر اچھے کام کرے گا تب بھی اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے، وہ باطل ہے، مردود ہے، اس کا ثواب نہیں ملے گا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم وفی النار فی النار ہم خالدون۔ اولئک حبطت اعمالہم فی النار، واو ہے نا، وفی النار ہم خالدون۔ کہ کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے جائز اور مناسب نہیں ہے کہ وہ اللہ کے گھروں کو آباد کریں، مسجد حرام کو یا کسی بھی مسجد کو، لیکن یہاں پر مسجد حرام مراد ہے، آباد کریں اس حال میں کہ وہ کفر کی حالت میں ہوں، وہ اس چیز کی گواہی دے رہے ہوں کہ وہ کفر میں ہیں، یعنی بتوں کو پوج رہے ہیں، مورتیوں کو پوج رہے ہیں، اور اس کے باوجود اللہ کے گھروں کی خدمت کر رہے ہیں۔ اللہ کی گھر کی خدمت کرنا بہت بڑا ثواب ہے، نیکی کام ہے۔ اسی طرح حاجیوں کو پانی پلانا، حاجیوں کی خدمت کرنا اجر ثواب ہے، لیکن جب وہ کفر کی حالت میں تھے، حالانکہ نئے کام تھے، تو اللہ نے اسے قبول نہیں کیے۔ تو اللہ نے کہا اولئک حبطت اعمالہم، یہ ایسے لوگ ہیں جن کے اعمال برباد ہو گئے، یعنی کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا۔ وہ فی النار ہم خالدون، اور جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو اس آیت سے کیا معلوم ہوا؟ کہ کافر کا کوئی بھی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے، اس کا کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا۔ ہاں کچھ ایسے کافر ہوں گے اگر اللہ چاہے، یا خاص خصوصیت ہے ابو طالب کے بارے میں کہ انہوں نے اللہ کے رسول کی خدمت کی، اللہ کے رسول کا دفاع کیا، تو اللہ کے رسول سے پوچھا گیا کیا ہے اللہ کے رسول، ابو طالب جو کفر کی حالت میں مرا تھا، آخر میں انہوں نے کہا وہ علی ملت عبد المطلب، کہ وہ ابو عبد المطلب کی ملت پر ہے، یعنی مسلمان نہیں ہوا، اللہ کے رسول نے سمجھایا پھر بھی مسلمان نہیں ہوا۔ تو
तो अल्लाह के रसूल से कहा गया कि आपने उसको क्या फ़ायदा दिया, हालांकि वह आपकी हिमायत करता था। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर मैं ना होता तो वो जहन्नम के सबसे निचले तबके में जाता, लेकिन मेरी वजह से उनको सबसे कम जहन्नम का अज़ाब दिया जाएगा। यानी काफिर है लेकिन उसको कुछ कम अज़ाब मिला, किसकी वजह से? उन्होंने एक नेक काम किया था, वो कौन सा था? अल्लाह के रसूल की हिमायत की थी। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उसको जहन्नम का जूता पहनाया जाएगा, जिसकी वजह से उसका सर यगली मिना दिमाग हो, सर खुलता हुआ नज़र आएगा, यानी एकदम सर पक जाएगा जहन्नम की इस आग से, सबसे अजाब हल्का उनको होगा। तो ये काफिर है लेकिन इसके बावजूद भी कुछ हल्का अजाब हो गया। तो कुछ उलमा कहते हैं कि हो सकता काफिर लोग हैं जो कुछ बहुत बड़े काफिर होंगे, जैसे फिरौन था, इसी तरह जो जैसे मोदी अगर मर गए कुफर पर तो ख़तरनाक इनको अजाब होगा। लेकिन कुछ ऐसे काफिर हैं जिनका मामला कुछ हल्का है, यानी इतने बड़े गुनहगार नहीं है, तो उनका उतना गुना मिलेगा, लेकिन कुफर पर सबको गुना मिलेगा, कुफर पर सबको सज़ा मिलेगी। लेकिन जो जितना बड़ा गुनहगार होगा इतना बड़ा उसको सज़ा मिलेगा, इतनी बड़ी उसको सज़ा मिलेगी। वाले कुल्लिन दर्जात मिम्मा अमिलू, हर एक के लिए दर्जात हैं जो कि उसने अमल किया है। तो दर्जात जहन्नम में अजाब मिलेगा काफिरों को, लेकिन हर किसी को एक नहीं मिलेगा, कोई बहुत बड़े अजाब में होगा, कोई कम में। जैसे अल्लाह ने कहा इन्नल मुनाफिकीन फि दर्किल असफल मिन नार, मुनाफिकीन वो भी काफिर है। मुनाफिक क्या है? काफिर हैं, दिल में कुफर है इस्लाम से, ज़बान से इस्लाम ज़ाहिर कर रहे हैं, तो वो हकीकत में काफिर हैं। तो मुनाफिकीन सबसे जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे, यानी सबसे ज़्यादा अजाब मुनाफिकों को मिलेगा। इससे मालूम हुआ कि काफिरों को अजाब कुछ आगे पीछे भी होगा। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वह दलील दूसरी दलील है कि काफिरों का अमल है वो काबिल कबूल नहीं है, वह क़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअ मंसूरा, कि हमने कसद किया काफिरों के अमलों की तरफ, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने काफिरों के अमलों को देखा तो उसको एक गुबार बना दिया, फैलता हुआ गुबार, खाक बना दिया, राख बना दिया, यानी उनका जो दुनिया में अमल था, मा अमिलू मिन अमलिन, जो कुछ भी अमल किए उसका अल्लाह उसका सवाब अल्लाह के यहाँ कुछ भी नहीं है, सब खाक हो गया, सब मिट्टी हो गया, कुछ भी अमल नहीं है। तो इससे मालूम हुआ कि किसी भी काम के लिए या जो दीनी इबादतें हैं नेकियाँ हैं उसकी कबूलियत के लिए दो शर्तें हैं, क्या है? एक इखलास और रसूल के मुताबिक, और यहाँ पर कौन सी शर्त है? इस्लाम, यानी इस्लाम से मुराद आदमी मुसलमान हो, तौहीद पर हो, रसूल का मुती और फरमान बरदार हो, तो उसमें दोनों चीज़ें आ गई। तो इस नमाज की शर्त कौन सी है? अल इस्लाम, और उसकी चीज़ें चंद चीज़ें गुजरी। तो इंशाल्लाह यहीं पे इक्तफा करते हैं, अल्लाह से दुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अच्छी तरह से नमाज पढ़ने की तौफीक दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नमाज के अंदर खुशू खुजू इख्तियार करने की तौफीक। आमीन सुमामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।